साइप। टोरेक्स एक लोकप्रिय खांसी की सिरप है जिसका उपयोग मुख्य रूप से सूखी और बलगमी खांसी के इलाज में किया जाता है। यह एक ओवर द काउंटर सिरप है जो कई एक्टिव इंग्रेडिएंट्स का मिश्रण होता है। इस सिरप का यूज सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, गले की खराश और जलन, सांस की तकलीफ में राहत, नाक बंद होना या जुकाम आदि को ठीक करने में किया जाता है। इस दवा को डॉक्टर की सलाह अनुसार ही लें, खासकर बच्चों के लिए। इसमें कंटेंट होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फन खांसी को रोकने के लिए, फेनाइलफ्रीन नाक की बंदी कम करने के लिए, क्लोरफेनायरामाइन एलर्जी कम करने के लिए।